कर काटती हुई दिखती है वहाँ पे, कहती किसी से कुछ नहीं और कुत्तों की तरफ जाती है और फिर आ जाती है। मैं बोला आपका कहने का तात्पर्य ये है कि वो जो लेडीज़ जो दिख रही है, जो बुढ़िया दिख रही है, वो कुत्तों का गला दबा देती है। आपका कहना तो यही हुआ कि महाराज जी हम कैसे समझाएं, ऐसा कुछ है यहाँ पे। चलिए ये बताइए, रात को मैं आता हूँ, यहाँ पे कोई नहीं है, वो जो उसका दोस्त था कि वो रूम में था, ठीक है। अब मैं बाहर से आया, मैंने देखा कि ये पेड़ के नीचे कौन घूम रहा है, तो मैंने सोचा कि हाँ मेरा दोस्त है। मैंने देखा अरे भाई क्या कर रहा है, तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। चल आ जा रूम में, मैं अभी तो आया हूँ मैं बाहर से, जो पहले वाला कह रहा है। चलिए वो रूम में जाता है, वो लड़का वहाँ पे है। तो कहने लगा वो कि महाराज जी मुझे पूरी रात नींद नहीं आई। अरे जब मैंने वहाँ वो देखा है और वो पेड़ के नीचे कौन था। ये रियल जो उनकी बात है, देखो मैंने कुछ नहीं देखा अपनी आंखों से, ये उनकी बात है। चलिए ठीक है, उनसे बात करिए अलग, फिर भी अभी